कृपा अवे। तुझे देव परमात्मन मंगल शिव शुभ का अंजलि परम सक किए विनय भक्ति के साथ नमस्कार मेरा तुझे होवे जग के नाथ दोनों कर को जोड़ कर मस्तक घुटने चिंतामणि चित चिंतन पूरक शोक सागर हो उमड़ा आता, अति दुख में मन घबराता। भजिए राम राम बहुबार, धन का करता बेड़ा पार। घड़ी घड़ी कठिन तरकार, कष्ट कठोर क्लेश करार। राम राम जपिए प्रतिपाल, दुखदाता प्रभु दीन दयाल। घटना घोर घटे जिस बेर, दुर्जन दुखड़े लेवें घेर। जपिए राम राम बिन देर, रखिए राम राम शुभ देर। राम नाम हो सदा सहायक, राम नाम सर्व सुखदायक। राम राम प्रभु राम की टेक, शरण शांति आश्रय है एक। पूंजी राम नाम की पाए, पाथेय साथ नाम ले जाए। नाशे जन्म मरण का खटका, रहे राम भक्त नहीं अटका। राम राम श्री राम है, तीन लोक का नाथ। परम पुरुष पावन प्रभु, सदा का संगी साथ। यज्ञ तप ध्यान योग ही त्याग, वन कुटिवास अति वैराग। राम नाम बिना नीरस को, राम राम जप करिए लोग। राम जाप सब संयम साधन, राम जाप है कर्म आराधन। राम जाप है परम अभ्यास, सिमरो राम नाम सुख रास। राम जाप कही ऊंची करनी, बाधा विघ्न बहु दुख हरणी। राम राम महामंत्र जपना, है सुव्रत नेम तप तपना। राम जाप है सरल समाधि, हरे सब आधि व्याधि उपाधि। रिद्धि सिद्धि और नव निधान, दाता राम है सब सुख खान। राम राम चिंतन सुविचार, राम राम जप निश्चय दार। राम राम श्री राम ध्याना, है परम पद अमृत पाना। राम राम श्री राम हरि, सहज परम है योग। राम राम श्री राम जप, दाता अमृत भोग। नाम चिंतामणि रत्न अमोल, राम नाम महिमा अनमोल। अतुल प्रभाव अति प्रताप, राम नाम का तारक जाप। बीज अक्षर महाशक्ति कोश, राम राम जप शुभ संतोष। राम राम श्री राम राम मंत्र तंत्र बीज परात्पर यंत्र। बीजाक्षर पद पद्म प्रकाशे, राम राम जप दोष विनाशे। कुंडलिनी बोझे दुश्मन खोले, राम मंत्र अमृत रस घोले। उपजे नाद सहज बहुभान, अजपा जाप भीतर हो शांत। राम राम पद शक्ति जगावे, राम राम धुन जभी रमावे। राम नाम जब जगे अभंग, चेतन भाव जगे सुख संग। ग्रंथि अवेद्या टूटे भारी, राम लीला की खिले फुलबारी। पतित पावन वीरों थे अधर में अदम हत्यारे, कपटी कुटिल कुकर्मी अनेक, तर गए राम नाम लेख, तर गए धृति धारणाहीन, धर्म कर्म में जन अति दीन। राम राम श्री राम जप जाप, हुए अतुल विमल अपाप, राम नाम मन मुख में बोले, राम पृष्ठ 91 18 सर्ग। सुनकर मुनिवर के वचन कर सर्व स्वीकार, जनक ने अपने वंश का स्वयं कहा विस्तार। विश्वामित्र वशिष्ठ ऋषि होने ही विघ्नेश, उत्तम कुल है आपका उत्तम वंश विशेष। दोनों बल्कि देह के सर्वोच्च वंश, इनमें न है अधर्म किंचित भी अंश। इसलिए चाहे हम में हो गए तीनों अन्य विवाह, हुए लक्ष्मण और मीना संगे प्रेम था। भरत मांडवी भी बने दंपति गुणगणवान, शत्रुघ्न शुद्ध कीर्ति व्याय सहित विधान। पीछे मंगल कर्म के दशरथ सुदर्शन संग, आए उतारे पर तब मन में लिए उमंग। अगले दिन शुभ समय कौशिक ने प्रस्थान किया, जनक अनुमति से पाकर मान महान। राघव को चलते समय मिले प्रेम के साथ, मन से आशीर्वाद दे धरा पीठ पर हाथ। बोले मुनगत गद हुए हे वीर महाभाग, तेरे शक्ति शौर्य से है मेरा अनुराग। धर्म की हो जुरा ऋषिगणों की लाज, आलमान हो जाती थी गुण सिंधु महाराज। छठू कर्मों विनय से दोनों कर को जोड़, सजन नयन हो राम ने कहा न जाना छोड़। सच्चा सेवक समझ मुझे करियो सिमरन देव, जाए न जन्मन से यथा ऐसी रखियो टेव। दशरथ जी जनक को बोले हस्त मिलाए, अनुमति तो नर राज अब हमको भी मिल जाए। नाड़ा निंगनदान कर कर पीड़न कर हो, तो मिले दिल दे मिले सोए स्नेह स्वरूप। देकर दान तेज बहु हीरे रत्न पार, सुधा जमाता को विदा किया उसने सब प्यार। अनुव्रजा कर दूर तक लौटे जनक नरेश, सेना स्वजन सचिव से अग्र बढ़े अब देश। चलते आई घन मन राई, धन्यवाद ने भी कम पाई। मिट्टी कंकड़ झाड़ झंखाड़ा, तरुवर जिनको पवन उखाड़ा। उड़ते फिरते काटे कीले, पीते वे तक बहुत नकीले। छूते छेदे तन को छीले, पीड़ा कर प्राणों को पीले। धूली धूसर हुआ नव सारा, धरणी अधर से धूली धारा। भूतल नभ थे काकारा, देखा नहीं हाथ पसारा। लुप्त हुई दिशतम था छाया, दीप पड़े ना कौन है आया। आंख कान थे मुँह ले जाते, रुक रुक साथ सभी को आते। ऊंचा नीचा स्थान न सोचे, एक की बात खबर न पूछे। अश्वहस्ती सब थे अकुलाते, विषम बने बेबस बिगड़ाते। ऐसे स्थान समय में आगे, परशुराम आए अति भागे। हस्ती सम थे खड़े पत्थरों के, उसने चलते राघव टोके। वह खड़ा गिरी क्षितिज समाना, पास सिया राम ने जाना। आंख किए दो काली पीली, दीपक की चमकी। क्यों ताने नयन तरेरे, अधर पर फिर फेरे। होठ चबाता था बल खाता, रात गिरे रे कटे कटाता। लाल भाल मोतम तमाता, आग बगुला बनता जाता। बैर बनी की ज्वाला माला, विषम विरोध रूप बलवाला। तब ताम्र तुल्य परशु ठाके, भोला का पुत्र पहचाने, कौशिक भगिनी सुखी जाने। अब तक मैंने बहुत विचारा, घातक बाण तुझको मारा। रमण का पुत्र पहचाने, कौशिक भगिनी सुखी जाने। अब तक मैंने बहुत विचारा, घातक बाण तुझको मारा। सर्वशक्तिमान